तो आज हम जा रहे हैं क्योंकि नानी के घर B6 है चलो B6 है। आने दो दिल में आ जाने दो कह दो मुस्कुराहट को जाने दो दिल से चले जाने दो कह दो घबराहट को। तो हमको लगा था कि हमारा रिजर्वेशन B2 में है और फिर एक टाइम पे पता चला कि B2 नहीं B6 है। तो हम भाग के जा रहे हैं और हमारे कोच ने उसको पकड़ रहे कि गाड़ी 5 मिनट तो मिलते हैं आपसे। चल दे कभी हाथ छुड़ा के मैं तेरा चल दूं मैं थोड़ी सी मूडी हूँ तू थोड़ी सी टेढ़ी है क्या खूब ये जोड़ी है।